ये देखो बच्चों, ये देखो कितने सारे खिलौने हैं। चलो इन सबको बारी बारी चला के चेक करते हैं ये खिलौने कैसे हैं। यहाँ पे देखो कितने सारे खिलौने हैं। सबसे पहले देखते हैं कौन से खिलौने हैं। ये देखो, ये एक ट्रक है, वाह। और ये एक जेसीपी है, कितना प्यारा और कितना प्यारा जेसीपी है। और ये एक मिनी ट्रैक्टर है, ये भी काफी प्यारा है मिनी ट्रैक्टर। और ये एक बाईसाइकिल है, वाह। और ये क्या है? ओ, ये तो एक क्रेन है। और ये क्या, एरोप्लेन पूरा मिट्टी के अंदर घुस चुका है, ये तो एक एरोप्लेन है। और ये एक और बाईसाइकिल है। ये देखो कितने सारे खिलौने हैं। ये देखो कितने सारे खिलौने हैं। चलो इन सबको बारी बारी देखते हैं। तो सबसे पहले किसको देखें? चलो ये देखो, ये एक हमारे पास बाईसाइकिल है। ये देखो कितना प्यारा बाईसाइकिल है। चलो इसको यहाँ पे खड़ा कर देते हैं। चलो अब अगला खिलौना देखते हैं। ओ, ये क्या, ये तो एक हमारे पास ट्रक है, वाह। ये देखो ट्रक भी बहुत ही प्यारा ट्रक है, काफी बड़ा ट्रक है। चलो अब और देखें। ओ, ये क्या है? ये तो एक एरोप्लेन है, ये भी काफी बड़ा एरोप्लेन है, यहाँ पे क्रैश हो गया था। वाह, चलो इसको यहाँ पे ट्रक के ऊपर रख देते हैं। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है। और अब ये देखो, ये, ओ ये क्या, ये तो क्रेन टूट गया। चलो इसका आधा पार्ट लेते हैं और इसको जॉइंट करते हैं। ओ, ये जॉइंट नहीं हो रहा है, हो गया, नहीं हुआ। ये देखो, ये एक क्रेन मिला है, वाह, काफी अच्छा क्रेन है, काफी बड़ा भी है। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। चलो और देखते हैं। ओ, ये क्या, ये तो एक जेसीपी है, ये इस पे मिट्टी क्यों लगी हुई है जेसीपी पे? पता नहीं, ये मिट्टी में ही ज्यादा चलती है इसलिए इसके ऊपर मिट्टी लग चुकी है। चलो मिट्टी खाली करो। ये देखो काफी बड़ी जेसीपी है। जेसीपी मिट्टी खोदने के और मिट्टी लोडिंग करने के काम आता है, ये बहुत ही बड़ा जेसीपी है। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। चलो और देखते हैं और कौन से खिलौने हैं। ओ, ये क्या, हमारे पास तो दो दो बाईसाइकिल हो चुका है। ये देखो, ये रही दोनों, दो दो बाईसाइकिल हो चुका है। चलो ये देखते हैं। ओ, ये तो एक मिनी ट्रैक्टर है, इस पे भी बहुत सारा मिट्टी लगा हुआ है और ये मिट्टी से लोडिंग भी है। ये देखो, वाह, कितना प्यारा लग रहा है। हमारा मिनी ट्रैक्टर डांस कर रहा है। ये देखो, हमारा मिनी ट्रैक्टर डांस कर रहा है। चलो इसको भी लेके चलते हैं। ये देखो काफी अच्छा है और काफी प्यारा है हमारा मिनी ट्रैक्टर। चलो लास्ट में क्या बचा है? लास्ट में तो ये एक हत्था है, ये मिट्टी खोदने के काम आता है, इसे ऐसे मिट्टी खोदी जाती है। वाह, ये हाथ बहुत प्यारा है। ये देखो बच्चों, हमें कितने सारे खिलौने मिल चुके हैं।